अमेरिका के राष्ट्रपति ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन के लिए तानाशाह और रूसी सेना के लिए रैपिस्ट शब्द का इस्तेमाल किया है। पुतिन को चिढ़ाते हुए बाइडेन ने दावा किया कि यूक्रेन वो कभी नहीं जीत सकते। Добрый день, прошу вас. Kyiv stands strong. Kyiv stands proud. It stands tall. And most important, it stands free. दुनिया की दो महाशक्तियां फिर आमने सामने हैं। रूस और अमेरिका में तनातनी इतनी बढ़ गई है कि आशंका बढ़ती जा रही है कि कहीं यूक्रेन युद्ध परमाणु युद्ध में ना बदल जाए। जिस तरह कीव पहुंचकर अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने रूस को सीधा चैलेंज दिया है, उससे साफ है कि अमेरिका को रूस के स्टार्ट संधि निलंबित करने की कोई परवाह नहीं है। मंगलवार को अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन पोलैंड में थे। उन्होंने रूसी राष्ट्रपति पुतिन की तानाशाह से तुलना करते हुए सीधे सीधे रूस को चुनौती दे डाली कि वो यूक्रेन कभी नहीं जीत सकते। A dictator bent on rebuilding an empire will never be able to ease the people's love of liberty. Brutality will never grind down the will of the free. And Ukraine will never be a victory for Russia. Never. यूक्रेन को समर्थन जारी रखने का ऐलान करते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति ने दोहराया कि नेटो और अमेरिका यूक्रेन के साथ थे, हैं और रहेंगे। बाइडेन ने यूक्रेन युद्ध को लेकर रूस की सेना पर संगीन इल्जाम लगाए और जुल्मों की फेहरिस्त गिनाते हुए बाइडेन ने कहा कि पुतिन की फौज रेपिस्ट है। They've committed depravities, crimes against humanity, without shame or compunction. They've targeted civilians with death and destruction, used rape as a weapon of war, stolen Ukrainian children in an attempt to steal Ukraine's future, bombed train stations, maternity hospitals, schools, and orphanages. No one can turn away their eyes from the atrocities Russia is committing against the Ukrainian people. It's abhorrent. It's abhorrent. बाइडेन का यह बयान रूस के न्यू स्टार्ट संधि से अलग होने के बाद आया है। पुतिन ने उस न्यू स्टार्ट संधि को निलंबित करने का ऐलान किया है, जो अमेरिका रूस को परमाणु हथियारों का जखीरा बढ़ाने से रोकता है। Включая допуск инспекций на наши ядерные оборонные объекты. Ну, даже не знаю, как это назвать. Это театр абсурда какой-то. Нам известно, что Запад прямо причастен к попыткам киевского режима нанести удары по базам нашей стратегической авиации. Использованные для этого беспилотники были оснащены и модернизированы при содействии натовских специалистов. रूसी राष्ट्रपति पुतिन यही नहीं रुके। उन्होंने संसद को संबोधन में साफ-साफ अमेरिका को चेतावनी दी कि अगर अमेरिका परमाणु परीक्षण शुरू करता है तो रूस को भी ऐसा करने के लिए तैयार रहना चाहिए। Наши отношения, что очень важно, деградировали. И это целиком заслуга Соединенных Штатов. Именно они после распада Советского Союза приступили к пересмотру результатов Второй мировой войны, к строительству мира по-американски, в котором есть только один хозяин. सवाल ये है कि स्टार्ट संधि से अलग होना क्या परमाणु युद्ध की आहट है? जानकार ये मानते हैं कि रूस के इस संधि से अलग होने से ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। Well, the New START treaty is designed to put a limit on the number of nuclear warheads that each side can have. It was going to expire anyway, so having the end of the treaty come is not going to change very much in the substance of military relations between the two, but it might be symbolic that the Russian side is going to use nuclear weapons to escalate the political disagreements that it's got in the world today. वर्ष 2010 में अमेरिका रूस में न्यू स्टार्ट संधि हुई थी। इसका मकसद परमाणु हथियारों के इस्तेमाल पर रोक और परमाणु हथियारों की संख्या सीमित करना था। जिस तरह यूक्रेन को लेकर अमेरिका रूस आमने सामने है, उससे इसकी आशंका है कि वो परमाणु हमले की धमकी का इस्तेमाल अमेरिका पर दबाव बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।